दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में हम लोग आप लोगों के लिए इंडिया की टॉप 5 बेस्ट गोदरेज रेफ्रिजरेटर लेकर आए हैं अंडर 20,000 रुपीज़। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो भी फ्रिज सेलेक्ट किया है उसके कुछ खास फीचर के बारे में आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पर जो भी फ्रिज हमने सेलेक्ट किया है उसमें आप लोगों को एंटी बैक्टीरियल गैस्केट देखने को मिल जाता है, एडमा लॉक का फीचर देखने को मिल जाता है, एडवांस यहाँ पर आप लोगों को इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पर हमने जो भी प्रोडक्ट सेलेक्ट किया है आप लोगों के लिए तो यहाँ पर 2 स्टार से 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ आते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। एंड इसके ऊपर हमने एक प्रॉपर वीडियो बना के रखी है। अगर आप लोग वो वीडियो देखना चाहते हैं तो डायरेक्ट हमारे चैनल पे जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।